देख सकते हैं भाई, अगर हमारे पास जुपिटर 125 आई है, किस काम के लिए आई है, को काम में दिखाते हैं। इंजन नॉइज के लिए कस्टमर ने कमेंट बताई, इंजन नॉइज आ रहा है। स्टार्ट करके आवाज़ सुनाते किस चीज़ की आवाज़ आ रही है। ये देखो, एक तो आवाज़ आ रही है, देख सकते हो कैसी आवाज़ आ रही है आपके इंजन में। अब इसका भाई देखते हैं, इंजन नीचे उतारते हैं और आपको दिखाते हैं पूरी वीडियो में क्या करा है हमने, क्या नहीं करते। इसका हाफ इंजन होगा, हाफ इंजन दिखाते हैं कैसी किस चीज़ की आवाज़, किस चीज़ की आवाज़ नहीं, वही दिखाते हैं आपको। पूरी वीडियो जरूर देखना, मैं दिखाते हैं आपको इस चीज़ में। अब इसका इंजन नीचे उतारते हैं, इंजन खोलते हैं, आपको दिखाते हैं। जैसे कि भाई देख सकते हैं, हम इंजन खोल चुके हैं, इसका इंजन नीचे उतार दिया। अब इंजन में खोलते हैं, क्या सामान ख़राब है आपको दिखाते हैं वही पूरी वीडियो में। सब कुछ खोल चुके हैं, टोटल बॉडी ऊपर से खोलते हैं और आपको चेक करवाते हैं किस चीज़ की किस चीज़ की नहीं है। देख सकते हैं भाई, जैसे कि इंजन की हालत देखो तो कैसे जल चुका है। ये देखो भाई, कैसे इसके बॉडी पार्ट पूरे जल चुके हैं। अब खोलते हैं और आपको दिखाते हैं। जैसे कि हम खोल चुके हैं पूरा, हाफ इंजन से खोल चुके हैं। आप दिखाते हैं दिक्कत क्या आती है। एक तो देख सकते हैं पिस्टन सीट पड़ी है और इसके नट लूज पड़े थे। देखिए चारों के चार नट लूज पड़े, जिसके कारण पटाखे गाड़ी मार रही थी। जैसे एक्सीलेटर ले रहे थे, गाड़ी पटाखे मार रही थी। अब पैक करेंगे पूरा और आपको दिखाएंगे पूरा ऊपर पैक करते कैसे करते हैं, कैसे नहीं करेंगे। देखिए सिलेंडर किट भी नहीं डालेंगे इसके अंदर, और ये टाइम इंजन भी नहीं डालेंगे भाई। ये टाइम इंजन भी नहीं डालेंगे, इसका टेस्नर भी और ये टेस्नर भी नहीं डालेंगे भाई। सब कुछ पैक करते हैं और आपको दिखाते हैं पूरी गाड़ी। स्टार्ट करके दिखाएंगे आपको पूरी गाड़ी की आवाज़ कैसे है कैसे नहीं हुई है, आपको सब कुछ प्रॉपर दिखाते हैं भाई। देख सकते हैं भाई, इसमें टाइम इंजन है, सब नहीं डाल रहे हैं। टाइम इंजन नहीं डाल रहे हैं, सिलेंडर किट नहीं डाल रहे हैं, और पैकिंग वैकिंग टेस्ट नहीं होता, सब कुछ नया डाल रहे हैं। अब स्टार्ट करके आपको आवाज़ सुनाएंगे इसकी कैसे है कैसे नहीं, वो सुनाते हैं आपको। अब सब कुछ नया पैक करते हैं, पैक करने के बाद आपको आवाज़ सुनाएंगे इसकी क्या है क्या नहीं है। सकते हैं भाई, पिस्टन बाहर निकालता हूँ। देखो कंपनी भी रिंग सेट करके देती है, कैसे रिंग सेट करके दिखाता हूँ। ये देख सकते हो, ये कंपनी रिंग सेट करके देती है। ये देख सकते कंपनी ही रिंग सेट करके दिया। हम ऐसे लगाएंगे, पैक करते हैं इसके अंदर और आपको सब कुछ चेक करवाएंगे अच्छी तरह से। ये देख सकते हैं भाई, पूरी पैक कर चुके हैं हम हाफ इंजन। अब ये टैपी लूज। अब टाइमिंग दिखाएंगे, टाइमिंग कहाँ रहती है। ये अपना टोपे रहना चाहिए, और उसकी टाइमिंग है, टाइमिंग कहाँ पे है वो भी दिखाते हैं आपको। देख सकते हो कंपनी ने निशान दिया है, ये और ये देख सकते हो, ये अपना टोपे रहना चाहिए भाई। ये देख सकते हैं हम टोपे कर चुके हैं, टोपे टाइमिंग मिला चुके हैं। अब टाइट करते हैं, टाइट करके पैक करते हैं इसको पूरी। देख सकते हैं भाई, पूरा इंजन बांध चुके गाड़ी में, पूरा इंजन बांध चुके, अच्छी तरह से पैक कर दिया। सब कुछ अच्छी तरह से पैक कर दिया। अब गाड़ी में इंजन लगाते हैं, अब स्टार्ट करके आपको आवाज़ सुनाते हैं, आवाज़ बंद हुई कि नहीं हुई है। देख सकते हो, अब लगाते हैं गाड़ी के अंदर। देख सकते हैं भाई, पूरी गाड़ी पैक कर चुके हैं। हम स्टार्ट करके आपको इसकी आवाज़ सुनाते हैं इंजन की कैसे बंद हुई कि नहीं। स्टार्ट करते हैं, देख सकते हैं एक सेल्फ में स्टार्ट हो चुकी है, इंजन की आवाज़ बिल्कुल शांत हो चुकी है। देख सकते हैं बिल्कुल ये आवाज़ शांत हो चुकी है। अगर भाई वीडियो अच्छी लगे, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, चैनल को लाइक करना ना भूलें।